हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग यहां पर व्हाट्सएप पर वीडियो कॉल करते हैं और आपका जो वीडियो कॉल है वो यहां पर जैसे आप लोग लगाते हैं तो आपके फ़ोन में जो आवाज़ है, जो सामने वाले की आवाज़ है वो जो है आप तक नहीं पहुंचती है, आपको जो है बिल्कुल भी सुनाई नहीं देता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर जो है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइज़, यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना होगा, आपको जो है अपने फ़ोन में सबसे पहले नेटवर्क प्रॉब्लम को सॉल्व करना होगा। और उससे भी पहले आपको यहाँ पर अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को अपडेट कर लेना है। अगर आपने बहुत दिनों से व्हाट्सएप को अपडेट नहीं किया है तो आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले व्हाट्सएप को अपडेट करना है और उसके बाद फिर आपको जो है सेटिंग कर लेनी है। तो सेटिंग करने के लिए आप लोग यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग को ओपन कर लीजिए। सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सभी लोगों को नीचे की ओर आना है और नीचे की ओर आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एप्लीकेशन करके, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करिए और उसके बाद फिर यहाँ पर आप लोगों को जो है मैनेज एप्लीकेशन में आ जाना है। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर जो है सर्च बार दिखेगा, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके इस तरीके से व्हाट्सएप लिख लीजिए। व्हाट्सएप लिखने के बाद आप लोग यहाँ पर व्हाट्सएप को ओपन करिए। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने क्या करना है, आपको यहाँ पर इस तरीके से दिखाई देगा। तो अब आपको यहाँ पर जो है नीचे की ओर आना है। नीचे की ओर आने के बाद यहाँ पर आपको रेस्ट्रिक्ट डेटा यूसेज पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोगों को वाईफाई एंड मोबाइल नेट डेटा का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पर दोनों को जो है इनेबल कर लीजिए अपने फ़ोन में। जैसे ही आप लोग यहाँ पर इसको जो है अपने फ़ोन में इनेबल करेंगे तो आपके फ़ोन में आपको जो है व्हाट्सएप में इंटरनेट से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। तो आपको यहाँ पर जो है इसको जो है सबसे पहले इनेबल करके ओके कर लेना है। अब दोस्तों, अगर आपने ये सेटिंग कर लिया है और आपको जो है फिर भी प्रॉब्लम आती है कि आपको सामने वाले की आवाज़ आप तक नहीं पहुंच पा रही है, तो ऐसे में हो सकता है कि अगर आपने अपने फ़ोन में माइक्रोफ़ोन का जो परमिशन है वो इनेबल नहीं किया हो, तो ऐसे में आपको दिक्कत आ सकती है। तो आप लोग क्या करना है, आपको यहाँ पर जो है ऐप परमिशन में जानी है और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर व्हाट्सएप पर जो भी परमिशन आपको मांगता है तो सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ कर लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारी परमिशंस जो हैं इनेबल करने को बोल रहा है। कैमरा, कॉन्टैक्ट, फाइल एंड मीडिया, लोकेशन का, माइक्रोफोन का और फ़ोन का और एसएमएस का। तो आपको यहाँ पर क्या करना है कि आपको यहाँ पर जो है जितना भी परमिशंस आपको यहाँ पर मांगती है तो आपको यहाँ पर जो है 1 बाय 1 क्लिक करना है और उसमें जो है परमिशन को अलाउ कर देना है। तो सभी परमिशंस को आपको यहाँ पर अलाउ कर देना है, तो उसके बाद फिर यहाँ पर आपको जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे।